تغنى بالقرآن وحي السماء الرب. اور کتاب رکھ دی جائے گی، نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا، بس تو مجرموں کو دیکھے گا کہ وہ ڈرے ہوئے ہیں ان باتوں سے جو اس میں لکھی ہوئی ہیں، اور وہ کہیں گے ہائے ہماری ہلاکت، اس کتاب کو کیا ہو گیا، وہ نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑ رہی ہے اور نہ بڑی چیز، مگر اس نے اس کا احاطہ کر لیا، اور وہ ان کاموں کو جو انہوں نے کیے ہوں موجود پائیں گے، اور آپ کا پروردگار کسی پر ظلم نہیں کرے گا۔ اس آیت کریمہ میں قیامت کا ایک اور منظر ذکر کیا گیا ہے۔ قیامت کے دن ہر شخص کو اس کا نامہ اعمال دے دیا جائے گا، جو نیک ہوں گے ان کو داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا، اور جو بد ہوں گے برے ہوں گے ان کو ان کا نامہ اعمال پشت کی پیچھے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ جس کو نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ خوش ہوگا، وہ لوگوں کو کہتا پھرے گا ہاؤ اقرؤا کتابیہ، آؤ میرا نامہ اعمال پڑھو۔ واما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہاؤ اقرؤا کتابیہ، آؤ میرا نامہ اعمال پڑھو۔ اس کو نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دیا گیا ہوگا وہ خوش ہوگا اور خوشی میں لوگوں کو دکھاتا پھیرے گا، وہ کہے گا انی ظننت انی ملاق حسابیہ، کہ میرا تو گمان تھا کہ مجھے حساب سے سابقہ پڑھنا ہے، حساب پیش آنا ہے، اور وہ اچھی زندگی میں ہوگا، عیش میں ہوگا۔ اور جس کو نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ افسوس کرے گا۔ واما من اوتی کتابہ بشمالہ فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادری ما حسابیہ یا لیتھا کانت القاضیہ، جس کو نامہ اعمال الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا کاش میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے، یا لیتنی لم ادری ما حسابیہ یا لیتھا کانت القاضیہ، کاش موت ہمارا خاتمہ کر دیتی، ہم دوبارہ زندہ نہ ہوتے۔ الگ عنی سلطانیہ، میرا زور مجھ سے ختم ہو گیا، ما اغنا عنی مالیہ، میرے مال نے مجھے کچھ فائدہ نہیں دیا۔ تو جس کو نامہ اعمال پورے ہاتھ میں دیا جائے گا، بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ اپنی پریشانی کا اظہار کرے گا، واویلا کرے گا، افسوس کرے گا۔ اس لیے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دیں، اور پورے ہاتھ میں دینے سے اور پشت کے پیچھے سے دینے سے ہماری حفاظت فرمائیں۔ کتاب اور نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا، انہیں لوگوں کے ہاتھوں میں رکھ دیا جائے گا، نیک لوگوں کے داہنے ہاتھ میں رکھ دیا جائے گا اور برے لوگوں کے بائیں ہاتھ میں رکھ دیا جائے گا۔ فتح المجرمین مشفقین مما فیہ، بس تم دیکھو گے مجرموں کو ڈرا ہوا ان باتوں سے جو اس میں لکھی ہوئی ہیں۔ جب مجرمین اپنا نامہ اعمال دیکھیں گے تو اس میں جو گناہ درج ہوں گے، جو گناہ لکھے ہوئے ہوں گے، وہ ڈر جائیں گے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اس میں چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی لکھی ہوئی ہوگی، چونٹی کے برابر کوئی چیز ہوگی، کوئی گناہ ہوگا، ذرہ برابر کوئی گناہ ہوگا تو بھی اس میں لکھا ہوا ہوگا، اس کو دیکھ کر مجرم ڈر جائیں گے۔ نیز علماء یہ بھی فرماتے ہیں کہ دنیا میں آدمی چاہے کیسا ہی ناخواندہ ہو، ان پڑھ ہو، لیکن وہ پڑھنے والا ہو جائے گا، اور نامہ اعمال پر لکھا ہوا ہوگا اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم حسیبا، اپنا نامہ اعمال پڑھ لو اور خود ہی اپنا حساب کر لو، حساب کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں، تم خود اپنا نامہ اعمال دیکھ کر اپنا حساب کر لو، میں جنتی ہوں یا جہنمی۔ ویقولون، اور مجرم لوگ کہیں گے یا ویلتنا، ہائے ہماری ہلاکت، ما لہذا الکتاب، اس کتاب کو کیا ہو گیا،
ताज्जुब के तौर पर कहेंगे, ताज्जुब का इजहार करेंगे, इस किताब को क्या हो गया, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन, ये नहीं छोड़ रही है किसी छोटे गुनाह को और न किसी बड़े गुनाह को, इल्ला अहसाहा, मगर उसने उसका इहाता कर लिया। इसमें तो सब कुछ लिख लिया है, छोटे गुनाह भी लिख लिए हैं और बड़े गुनाह भी लिख लिए हैं। इस आयत पर उलमा फरमाते हैं कि गुनाह की दो किस्में हैं, एक सगीरा गुनाह और एक कबीरा गुनाह। सगीरा गुनाह इबादत से बगैर तौबा के माफ हो सकता है, जबकि कबीरा गुनाह उसके लिए तौबा शर्त है। आम हालात में कबीरा बगैर तौबा के माफ नहीं होता। अब कौन सा गुनाह सगीरा है, कौन सा गुनाह कबीरा है, इसमें उलमा का बड़ा इख्तिलाफ है। एक बात इमाम राजी रहमतुल्लाह लिखी है, आप फरमाते हैं आपने दो ज़ाब्ते बयान किए हैं, जितने भी ताआत हैं उनमें बास ताआत तो वो हैं जिसमें अल्लाह के अम्र की तज़ीम है, जिसमें अल्लाह की इज्जत को बजा लाना है, अल्लाह की अजमत को बजा लाना है, और बास ताआत वो हैं जिसमें मखलूक पर शफ़क़त करना है। तो जो आदमी अल्लाह तबारक व तआला के साथ जहालत का सलूक करेगा, ऐसा काम करेगा जो जहालत पर मबनी होगा, तो जितनी ज्यादा जहालत पर मबनी काम करेगा उतना बड़ा वो गुनाह शुमार होगा। और जो आदमी मखलूक को नुकसान पहुंचाएगा, मखलूक को जरर पहुंचाएगा, तो जितना ज्यादा जरर पहुंचाएगा उतना बड़ा वो गुनाह शुमार होगा। तो अल्लाह की अजमत में जितनी कमी करेगा उतना बड़ा गुनाह शुमार होगा, और मखलूक पर शफ़क़त में जितनी कमी करेगा, मखलूक को जितना बड़ा नुकसान पहुंचाएगा उतना उसका गुनाह बड़ा शुमार होगा। बहरहाल गुनाह की दो किस्में हैं, सगीरा कबीरा, छोटे बड़े दोनों किस्म के गुनाह उस नामे आमाल में लिखे हुए होंगे। और वो अपने किए हुए कामों को हाजिर पाएंगे, अपने किए हुए कामों को हाजिर पाएंगे, इसका मतलब ये है कि अपने किए हुए कामों की सजा को वहाँ हाजिर पाएंगे। उन्होंने जो भी अच्छे बुरे अमल किए होंगे उनकी जजा सजा वहाँ मौजूद होगी। बल्कि बाज़ उलमा तो ये फरमाते हैं कि इंसान ने जो अच्छे बुरे काम किए होंगे वही अच्छे बुरे काम वहाँ जजा सजा में तब्दील हो जाएंगे। जैसे हदीस शरीफ में आता है, जिसने अपने माल की ज़कात अदा न की होगी क़यामत के दिन या हर कब्र के अंदर, उसके उस माल को सांप की सूरत में तब्दील कर दिया जाएगा, और वो सांप उसके गले में लटका दिया जाएगा, और वो कहेगा ना मालू ना कंसू, मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा खजाना। और जिसने अच्छे काम किए होंगे वो अच्छे काम उसकी कब्र में एक हसीन जमील खूबसूरत इंसान की शक्ल में आएंगे और उसका दिल बहलाएंगे, अगर की वहशत में उसके उन्स का सबब होंगे, अगर उसकी तरफ किसी तरफ से अजाब बढ़ेगा तो वो अजाब से उसकी हिफाजत करेंगे। तो इंसान ने जो अच्छे बुरे काम किए होंगे वही अच्छे बुरे काम वहाँ नेमतों के अंदर या सांप पीछों के अंदर तब्दील हो जाएंगे। तो वो मुजरिमीन अपने आमाल को वहाँ हाजिर पाएंगे, यानी उनकी सजा को वहाँ हाजिर पाएंगे। वला यज़लिमु रब्बुका अहदा, और आपका परवरदिगार किसी पर जुल्म करने वाला नहीं है, यानी ऐसा नहीं होगा कि आदमी ने कोई गुनाह न किया हो और उस नामे आमाल में लिख दिया गया हो, या ऐसा नहीं होगा कि आदमी ने दुनिया में कोई नेकी की हो और वो उसमें लिखी हुई ना हो। आदमी ने जो जो गुनाह किया है, जितना गुनाह किया है वही उस रजिस्टर में लिखा हुआ होगा, और आदमी ने जो भी ताअत की है, जो भी इबादत की है, जो भी फरमाबरदारी की है वो भी उसमें लिखी हुई होगी। अल्लाह तबारक व तआला इसके बाद में बंदों पर कोई जुल्म नहीं करेंगे। وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ, और याद करो उस वक्त को जबकि हमने फरिश्तों से कहा कि तुम आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, बस उन्होंने सजदा किया मगर इबलीस के, वो जिनों में से था, बस वो अपने रब के हुक्म से निकल गया। जब अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और उनको ज़मीन का खलीफा बनाना चाहा, तो अल्लाह ताला ने सारी मखलूक को सजदा करने का हुक्म दिया, उसमें फरिश्तों को भी हुक्म दिया और सारे जिनों को हुक्म दिया। और मंशा ये था कि इसमें आदम अलैहिस्सलाम की खिलाफत को तस्लीम करना था, जो सजदा करेगा ये समझा जाएगा
कि उसने आदम अलैहिस्सलाम की खिलाफत को तस्लीम कर लिया। वैसे कुरान करीम में सिर्फ फरिश्तों का जिक्र है और किसी मखलूक का जिक्र नहीं है, क्योंकि फरिश्ते सबसे आला मखलूक है, फरिश्ते सबसे अशरफ मखलूक है। तो जब किसी हुक्म का या किसी बात का हुक्म बड़ों को होता है तो छोटे उसमें बदरजे औला दाखिल होते हैं। जैसे बादशाह अगर अपने वजीरों को किसी चीज का हुक्म दे दें तो जो वजीरों के मातहत होंगे वो उस बात के बदरजे औला मुकल्लफ होंगे। इसीलिए शैतान के सजदा न करने पर उस पर इताब नाजिल होगा, तो शैतान भी इसका मुकल्लफ था कि वो सजदा करे। और ये सजदा सजदे ताज़ीमी था, ये सजदा सजदे इनकियाद था, ये सजदा सजदे इताअत था। इससे आदम अलैहिस्सलाम की अजमत बताना और आदम अलैहिस्सलाम का मुती और फरमाबरदार होना बताना मकसूद था। ये सजदे इबादत नहीं था, किसी शरीयत में सजदे इबादत जायज नहीं हुआ। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितनी भी शराय आई किसी शरीयत में किसी के लिए इबादत का सजदा जायज नहीं था। हाँ, सजदे ताज़ीमी पहली शरीयतों में जायज था, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने सजदा किया, उनके वालिदैन ने सजदा किया, तो ये सजदे ताज़ीमी था। और ये सजदा सजदे इंकियाद था, सजदे इताअत था, कि जो सजदा करेगा ये समझा जाएगा कि उसने आदम अलैहिस्सलाम की इताअत कबूल कर लिया। लेकिन हमारी शरीयत में हर किस्म का सजदा ममनू है, क्योंकि हमारी शरीयत आखिरी शरीयत है। इस वजह से इसमें सजदे ताज़ीमी की इजाजत नहीं है, न सजदे इताअत और सजदे इंकियाद की इजाजत है। तो फरिश्तों को हुक्म दिया तुम सजदा करो आदम को, सब बस उन सब ने सजदा किया मगर इबलीस ने। इबलीस ये शैतान का सिफती नाम है। इबलीस का असल माना है मायूस, क्योंकि अल्लाह की रहमत से वो मायूस हो चुका है इसलिए उसको इबलीस कहते हैं। इस तरह शैतान ये उसका सिफती नाम है। शैतान के माना सरकश, क्योंकि उसने सरकशी की, अल्लाह की इताअत से मुंह मोड़ा, अल्लाह के सामने सर नहीं झुकाया, इसलिए उसको शैतान कहते हैं। इसका असल नाम अज़ाज़ील है। उलमा लिखते हैं कि जैसे आदम, जैसे इंसानों की असल आदम अलैहिस्सलाम है, ऐसे जिन्नात की असल एक शख्स था उसका नाम है जान, जान की औलाद से इबलीस है। जैसे आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में बहुत से सरकश गुजरे हैं, फिरौन, हामान, शद्दाद, अबू जहल, अबू लहब, ये जैसे इंसानों के सरकश हैं, तो इस तरीके से जान की औलाद में जो इबलीस था, अज़ाज़ील था, वो सरकश था। और जब आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया तो ऐसा नहीं कि सिर्फ फरिश्तों ने सजदा किया और जिन्नात ने सजदा नहीं किया, सारे जिन्नात ने सजदा किया, सारी मखलूक ने सजदा किया, लेकिन जिन्नात में से सिर्फ एक शख्स ने सजदा नहीं किया और वो था इबलीस, वो था शैतान और वो था अज़ाज़ील। और इसी को अल्लाह ताला ने क़यामत तक की मोहलत दे दी है। ऐसा नहीं कि सारे शयातीन को क़यामत तक की मोहलत है, सारे जिन्नात को क़यामत तक की मोहलत है, सारे शैतान मरते हैं, सारे जिन्नात मरते हैं। जैसे इंसानों में मौत और हयात का सिलसिला है, उनके अंदर भी मौत और हयात का सिलसिला है, उनमें भी लोग पैदा होते हैं, लोग मरते हैं। जैसे इंसानों में सारे इंसान नेक नहीं होते, कुछ बुरे भी होते हैं, ऐसे ही जितने जान की औलाद है, जितने जिन्नात हैं, सब सरकश नहीं होते, उनमें कुछ नेक भी होते हैं। जैसे इंसानों के अंदर आज़र की औलाद से इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, आज़र बुतपरस्त था लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाहिद थे, तो इसी तरीके से जिन्नात में भी जो सरकश होते हैं उनकी औलाद से नेक लोग पैदा होते हैं। तो सारे जिन खराब नहीं है, सारे जिन बुरे नहीं, जैसे सारे इंसान नेक नहीं, इंसानों में कुछ बुरे हैं, सरकश हैं, इनको शयातीनुल इंस कहते हैं, वो इंसानों के शैतान हैं, लोगों को बहकाते हैं, लोगों को गुमराह करते हैं। तो जैसे सारे इंसान नेक में उनमें भी बद हैं, ऐसे सारे जिन्नात बुरे हैं उनमें भी कुछ नेक होते हैं। बहरहाल इबलीस ने सजदा नहीं किया, क्यों सजदा नहीं किया? काना मिनल जिन, वो जिन्नात में से था, वो फरिश्तों में से नहीं था। अगर फरिश्ता होता तो जरूर सजदा करता, इसलिए कि फरिश्ते मासूम होते हैं, फरिश्तों में नाफरमानी की सलाहियत नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इसी तरह पैदा किया है कि वो हमेशा अल्लाह की इताअत करते हैं, हमेशा अल्लाह की फरमाबरदारी करते हैं। तो शैतान जो कि जिन्नात में से था,
और जिन्नात इंसान की तरह बा इख्तियार है। जिन्नात को इंसान की तरह इख्तियार दिया गया है, जैसे इंसान अपने इख्तियार से कुफ्र इख्तियार करता है, अपने इख्तियार से ईमान इख्तियार करता है, इसी तरीके से जिन्नात को भी अल्लाह पाक ने इख्तियार दिया है। वो चाहे तो इताअत करे, वो चाहे तो नाफरमानी करे, वो चाहे तो ईमान लाए, वो चाहे तो कुफ्र करे। तो शैतान जिन्नात में से था और जिन्नात को इख्तियार है कि वो नाफरमानी करना चाहे तो करे। बस वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से निकल गया, उसने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की नाफरमानी की, यानी आदम अलैहि सलाम को उसने सजदा नहीं किया। यहाँ पर हजरत आदम और शैतान का किस्सा मुख्तसर जिक्र किया है, सूरह आराफ में इसको अल्लाह ताला ने थोड़ा तफसील से जिक्र किया है, उसको जरा सुन लेते हैं। तो मकुलना लिल मलाइका उसजुदू लि आदम, फिर हमने फरिश्तों को कहा कि आदम को सजदा करो, यानी फरिश्तों को कहा और जिनों को भी कहा, लेकिन जिनों का जिक्र नहीं किया इसलिए कि वो छोटी मखलूक है। जब बड़ी मखलूक को सजदे का हुक्म हो गया तो छोटी मखलूक को बदलते अवला हुक्म हुआ। फसजदु इल्ला इब्लीस, तो उन सब ने सजदा किया मगर इब्लीस ने, शैतान ने, अजाजी ने सजदा नहीं किया। लम यकुम मिन साजिदीन, वो सजदा करने वालों में से नहीं हुआ। अब उसने क्यों सजदा नहीं किया? अल्लाह ताला उससे पूछा, काला मा मनअक अन तस्जुद अमरतुक, किस चीज ने तुझे रोका इस बात से कि तू सजदा करे जब मैंने तुझे हुक्म दिया? अल्लाह पाक ने पूछा कि मैंने तुझे आदम के सामने सजदा करने का हुक्म दिया, तूने क्यों सजदा नहीं किया? तुझे सजदा करने से किस चीज ने रोका, क्या चीज रुकावट बनी? काल, उसने कहा, अना खैरु मिनहु, मैं आदम से बेहतर हूं। खलकतनी मिन नार वह खलक लहू मिन तीन, तूने मुझको आग से पैदा किया और आदम को मिट्टी से पैदा किया। आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से पैदा हुए, वो जुल्मानी है, उसमें तारीकी है, वो बस्ती की तरफ जाती है, और मुझको आपने आग से पैदा किया, आग नूरानी है, उसमें रोशनी है, ऊपर की तरफ जाती है। तो मैं आग से पैदा हुआ हूँ और आदम मिट्टी से पैदा हुए, तो मैं उससे बेहतर हूँ। उलमा फरमाते हैं कि शैतान ने यहाँ कुल चार मुकदमे लगाकर चार नतीजे निकाले और अपने आप को बेहतर साबित किया। उसमें सिर्फ एक मुकदमा सही है, चार मुकदमे गलत है। उसने ये कहा कि मैं आग से पैदा हुआ, ये सही है, इसलिए कि शैतान जिन चीजों से पैदा हुआ उन चीजों में ज्यादातर आग है। तो शैतान का ज्यादातर मादा आग का है, तो उसका ये कहना सही है कि मैं आग से पैदा हुआ। और आदम अलैहिस्सलाम जिन चीजों से पैदा हुए उसमें ज्यादा दखल मिट्टी का है, तो उसका ये कहना भी सही है कि आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से पैदा हुए। लेकिन उसके बाद भी उसने नतीजा निकाला वो गलत, उसने नतीजा ही निकाला कि आग मिट्टी से बेहतर है, आग मिट्टी से बेहतर है, उसका ही नतीजा निकालना सही नहीं, इसलिए कि आग को मिट्टी पर कोई फजीलत नहीं। आग एक मादा है, मिट्टी भी एक मादा है। अब ये कि आग रोशन है और मिट्टी तारीख है, तो इससे आग की कुल्ली फजीलत साबित नहीं होती। वैसे देखा जाए तो आग के मुकाबले मिट्टी को फजीलत ज्यादा है, आग में उलू है और मिट्टी में बस्ती है, और बस्ती अल्लाह को पसंद है। आग में अकड़ है, मिट्टी में तवाजो है, तवाजो अल्लाह को पसंद है। आदमी आग में कोई चीज डालता है तो आग उसको जला देती है, मिट्टी में कोई चीज डालता है मिट्टी उसको महफूज रखती है, तो आग खाइन है, मिट्टी अमानतदार है। आग में कोई चीज डालता है तो बढ़ती नहीं, मिट्टी में अगर गल्ला डालेगा, अनाज डालेगा तो वापस करती है बढ़ा चढ़ा कर, तो मिट्टी सखी भी है। तो अगर वैसे फजीलत साबित की जाए तो मिट्टी की फजीलत साबित होगी, आग की नहीं। तो आग की कोई फजीलत साबित है, तो मतलब ये कहना कि आग मिट्टी से बेहतर है सही नहीं। फिर तीसरा नतीजा उसने निकाला कि अफजल की फरा अफजल होती है और मफजूल की फरा मफजूल होती है, यानी आप अफजल है और मैं अफजल की फरा हूं, मैं अफजल से पैदा हुआ तो मैं बेहतर, और आदम अलैहिस्सलाम की असल मिट्टी है तो मिट्टी की फरा आदम, मिट्टी मफजूल है, उसकी फजीलत नहीं है, तो
आदम की भी फजीलत है, ये मुकदमा भी सही नहीं कि अफजल की फरह अफजल होती है, मफजूल की फरह मफजूल होती है, ये नतीजा ये मुकदमा उसका सही नहीं। कैसे? देखिए आजर मफजूल है लेकिन उससे इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तो मफजूल की फरह मफजूल नहीं अफजल है। नूह अलैहिस्सलाम अफजल है, उनका बेटा उनकी फरह मफजूल है, तो हमेशा अफजल की फरह अफजल नहीं होती, हमेशा मोमिन या मोमिन पैदा नहीं होता, मोमिन या काफिर भी पैदा होता है, हमेशा काफिर या काफिर पैदा नहीं होता, काफिर या मोमिन भी पैदा होता है। तो तेरा ये कहना कि अफजल की फरह अफजल होती है, मफजूल की फरह मफजूल होती है, ये भी सही है। कभी असल अफजल होती है उसकी फरह मफजूल होती है, कभी असल मफजूल होती है उसकी फरह अफजल होती है। जैसे आजर मफजूल है उनकी फरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम अफजल है, नूह अलैहिस्सलाम अफजल है उनकी फरह उनका बेटा मफजूल है, तो ये कहना कि आग की फरह अफजल होगी मिट्टी की फरह मफजूल होगी ये सही है। फिर उसने एक और मुकदमा मिलाया कि अफजल से मफजूल को सजदा कराना खिलाफ हिकमत है, अफजल से मफजूल को सजदा कराना खिलाफ हिकमत है, मैं मिट्टी से पैदा, मैं आग से पैदा हुआ, मैं अफजल हूँ, और आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से पैदा और मफजूल है, तो अफजल से मफजूल को सजदा करना खिलाफ हिकमत है, ये बात भी उसकी सही है। कभी इसमें हिकमत होती है कि अफजल से मफजूल की ताजीम कराते हैं, जैसे कभी कभी छोटा बच्चा होता है और कुरान शरीफ पढ़ता है तो उसको कुर्सी पर बिठाते हैं, बड़े बड़े लोग सब नीचे बैठते हैं और कुर्सी पर बच्चे को बिठाते हैं, तो कभी कभी मफजूल की भी ताजीम कराई जाती है किसी हिकमत की वजह से। तो हो सकता है अगरचे तुम अफजल हो, अगरचे तुम आग से पैदा हुए हो, लेकिन तुम्हारे आदम अलैहिस्सलाम की ताजीम करने में हिकमत थी, अल्लाह का कोई काम हिकमत से खाली नहीं होता। तो उलमा फरमाते हैं कि उसका पहला मुकदमा सही था और बाकी तीन मुकदमे उसके गलत थे, इसलिए वो गुमराह हुआ, इसलिए उसने ये नतीजा निकाला कि मेरा आदम अलैहिस्सलाम को सजदा न करना सही है या गलत था, उसको आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करना चाहिए। जैसे फरिश्तों ने सजदा किया बेचूनो चिरा, फरिश्तों ने कोई एतराज नहीं किया, उन्होंने नहीं कहा कि इंसान मिट्टी से पैदा हुआ है, ये तो गुनाह भी करता है, ये तो नाफरमानी भी करता है, हम मासूम हैं, हम नूर से पैदा हुए, फरिश्तों ने नहीं, फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह का हुक्म है इसलिए हमें मान लेना चाहिए। तो शैतान से गलती ये हुई कि उसने अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में कियास आ रही है, जब हुक्म आ जाए तो कियास की जरूरत, अगर ये मालूम हो जाए कि अल्लाह का हुक्म है तो आदमी उसको तस्लीम कर ले चाहे समझ में आए या समझ में ना आए। बहुत से लोग अल्लाह के अहकाम की हिकमत मालूम करते हैं कि इसमें क्या हिकमत, इसमें क्या हिकमत, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, समझ में आता है तो मानते हैं, समझ में नहीं आता तो नहीं मानते, ये गुमराह है। असल यह है कि जब ये साबित हो जाए कि अल्लाह का हुक्म है तो आदमी बेचूनो चिरा मान ले चाहे उसकी हिकमत समझ में आए या उसकी हिकमत समझ में ना आए। फरिश्तों ने बेचूनो चिरा अल्लाह का हुक्म तस्लीम कर लिया तो अल्लाह के मुकर्रब रहे, और शैतान ने हिकमत मालूम की, लिम मालूम की, कियास लड़ाया तो गुमराह हो गया, हमेशा के लिए रांधे बारगाह हो गया। बस वो अपने रब के हुक्म से निकल गया। यहाँ पर दरअसल मुशरिकीन मक्का को कहा जा रहा है कि तुम जो ये कहते हो कि हम मालदार हैं, ये फकीर हैं, हम इनके साथ नहीं बैठ सकते, कुरान कहता है कि ये शैतान की तस्वीर का असर है, ये शैतान के बहकाने का असर है, जो शैतान होता है वो ऐसी बातें सोचता है। जब शैतान को अल्लाह पाक ने कहा कि आदम को सजदा कर तो उसने कहा ना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूं, मैं इसको कैसे सजदा करूं। फरिश्तों ने कोई चूनो चिरा नहीं की, तो मुशरिकीन मक्का को कहा जा रहा है कि तुम अल्लाह का हुक्म देखो और नबी की मजलिस में बैठो और इस्लाम कबूल कर लो, ये मत देखो कौन बेहतर है और कौन बेहतर नहीं है। أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ। अल्लाह ताला इंसानों से खिताब करते हैं, क्या तुम शैतान को और उसकी औलाद को अपना दोस्त बनाते हो मुझे छोड़कर, हालांकि वो तुम्हारे दुश्मन हैं। अल्लाह पाक इंसानों से खिताब करते हैं, देखो
शैतान ने तुम्हारे बाप को सजदा नहीं किया। मैंने कहा था शैतान से कि आदम को सजदा करो, जो तुम सबके जद्दे अमजद हैं, तुम सबके बाप हैं। शैतान ने उनको सजदा नहीं किया, तो तुम्हारा दोस्त है, तुम्हारा दुश्मन है। अब तुम उसकी इताअत करते हो, मेरी इताअत नहीं करते। मैं तुम्हारा खालिक हूँ, मालिक हूँ, राजिक हूँ, मैंने तुमको पैदा किया, मैं तुम्हारी हर जरूरत को पूरा करता हूँ, लेकिन तुम मेरी बात नहीं मानते और अपने दुश्मन की बात मानते हो। अफतत्तखिज़ूनहु वज़ुर्रियतहु औलिया, तुम उसकी और उसकी नस्ल की, उसकी औलाद को दोस्त बनाते हो। इस पर उलमा फरमाते हैं कि शैतान की भी नस्ल चलती है, जैसे इंसानों की नस्ल चलती है इसी तरीके से शैतानों की भी नस्ल चलती है, लेकिन उसकी क्या सूरत है उसकी तफसील हमें मालूम नहीं। इंसानों में तो मियां बीवी के इख्तिलात से औलाद पैदा होती है और इंसान की नस्ल बढ़ती है, लेकिन शैतान की नस्ल कैसे चलती है उसका कुछ पता नहीं। एक रिवायत में इस तरह है कि शैतान अपनी दुम अपने दुबूर में दाखिल करता है, अपने सूरीन में पीछे के हिस्से में दाखिल करता है और उससे अंडा पैदा होता है और उस अंडे से भी दूसरा शैतान पैदा होता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम उसको और उसकी जुर्रियत को दोस्त बनाते हो मुझे छोड़कर, हालांकि वो तुम्हारा दुश्मन है। दुश्मन को कोई दोस्त नहीं बनाता, वो तुम्हारा अजली दुश्मन है, हमेशा से वो दुश्मन है। जब उसको जन्नत से निकाला गया तो उसने कहा था कि मैं इनको गुमराह करूंगा, कसम खाकर उसने कहा था लाउयन्नहुम अजमईन, मैं इन सबको गुमराह करूंगा, गुमराह करने की कोशिश करूंगा। लाआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, मैं इनके आगे से आऊंगा, इनके पीछे से आऊंगा, दाएं से आऊंगा, बाएं से आऊंगा, और आप इनको शुक्रगुजार ना पाएंगे। मैं इनको नाशुकरा बना दूंगा, मैं उनको काफिर बना दूंगा, मुनकिर बना दूंगा। तो जिस शैतान ने तुम्हारे बाप को सजदा नहीं किया और तुमको गुमराह करने की कसम खाई है, तुम उसको दोस्त बनाते हो, उसकी इताअत और फरमाबरदारी करते हो। बिसलिमी बदला, वो जालिमों के लिए बहुत बुरा बदल है। अल्लाह ताला ने शैतान को बदल कहा, इसलिए कि तुमको मुझे दोस्त बनाना चाहिए था, तुम उसको दोस्त बना रहे हो। तुम्हें मेरी इताअत और फरमाबरदारी करनी चाहिए थी, उसके वजह तुम शैतान की फरमाबरदारी करते हो। ये बहुत बुरा बदल है, तुमने जो बदल तजवीज किया वो बीसल बदल है, बुरा बदल है, अच्छा बदल नहीं है। अच्छा बदल ये था कि तुम मेरी इताअत करते, अल्लाह की इताअत करते, अल्लाह की फरमाबरदारी करते। मा अशद्दुहुम खल्क अस्समावाति वल अर्द वला खल्क अन्फुसिहिम वमा कुंतु मुत्तखिज़ अल-मुज़िलीन अदुदा, मैंने उनको हाजिर नहीं किया आसमानों और जमीन के पैदा करने के वक्त और न उनके पैदा करने के वक्त। जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा किया तो उस पैदाइश में जिन्नात शरीक नहीं है, शयातीन शरीक नहीं है, ना उन्होंने पैदा करने में कोई मदद की, ना मैंने उनसे मशवरा किया। कभी कभी कोई किसी का ताउन करता है, तो अगर इन्होंने आसमान पैदा करने में मेरी मदद की होती तो तुम इनको अपना वली बना सकते थे, या मैंने इनसे कोई मशवरा किया होता आसमान पैदा करने में तो तुम इनको वली बना सकते थे कि देखो ये अल्लाह के मुशीर हैं, अल्लाह पाक ने आसमान बनाया था, इनसे मशवरा किया था कि देखो मैंने ऐसा आसमान बनाया, ठीक है नहीं, ऐसी जमीन बनाई, ठीक है। तो न मैंने इनको आसमान जमीन की पैदाइश में शरीक किया, न मशवरे में शरीक किया, वो उस वक्त मौजूद ही नहीं थे। इस वक्त आसमान पैदा हुआ जिन्नात मौजूद नहीं थे, शयातीन मौजूद नहीं थे, कोई भी मौजूद नहीं था, सबकी तखलीक बाद में हुई है। तो मैंने इनको आसमान जमीन की पैदाइश के वक्त इनको हाजिर नहीं किया है, इनको वहां मौजूद नहीं किया है। वला खल्क अन्फुसिहिम, ना खुद इनकी पैदाइश के वक्त इनको मौजूद किया है, जब इनमें से बास में से बास को मैंने पैदा किया तब भी इनको मैंने मौजूद करके मशवरा नहीं लिया कि देखो मैंने जिन्नात में से फला को पैदा किया, ठीक है, जिन्नात में से फला को पैदा किया, ठीक है। इनके पैदा करते वक्त भी मैंने इनको वहां शरीक नहीं किया, मौजूद नहीं किया, इनसे मशवरा नहीं किया। وَمَا كُنْتُ مُتَّخِذَ الْمُضِلِّينَ عَضُدًا, और मैं गुमराह करने वालों को अपना मददगार बनाने वाला नहीं हूँ। ये जो शयातीन है ये तो मुज़िल्लीन है, लोगों को गुमराह करने वाले हैं। बिलफर्ज अगर मुझे किसी की मदद की जरूरत होती तो मैं ऐसे लोगों को से मदद लेता जो लोगों को गुमराह करते हैं। अगर मुझे जरूरत होती मदद की तो मैं अंबिया से मदद लेता, औलिया से मदद लेता, जो नेक बंदे हैं, लोगों की रहनुमाई करते हैं, लोगों को अच्छा रास्ता बताते हैं। ये शयातीन तो परले दर्जे के नालायक हैं, ये खुद भी गुमराह हैं
दूसरों को भी गुमराह करते हैं, तो क्या मैं अपना दस्त बाजू उन लोगों को बनाता जो गुमराह करने वाले हैं? वमा कुंतु मुत्तखिज़ल मुदल्लीन अबूदा, और मैं गुमराह करने वालों को अपना मददगार बनाने वाला नहीं था। وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُم مَّوْبِقًا, और उस दिन को याद करो जब अल्लाह ताला फरमाएंगे, तुम पुकारो अपने शरीकों को जिनके बारे में तुम्हारा ज़ाहम था, दावा था कि वो मेरे शरीक हैं, बस वो उनको पुकारेंगे, बस वो उनको जवाब न देंगे और हम उनके दरमियान एक आड़ हाई कर देंगे। क़यामत के दिन अल्लाह ताला उन लोगों से कहेंगे जिन्होंने जिन्नात को, शयातीन को अपना दोस्त बनाया था, अपने वली बनाया था, कहेंगे नादू शुरकाए, तुम उन लोगों को पुकारो जिनको तुम मेरी इताअत में शरीक करते थे, तुम मेरी बात नहीं मानते थे, उनकी बात मानते थे, तो शयातीन को पुकारो, जिन्नात को पुकारो, आज वो तुम्हारी मदद करें। फदअहुम, वो उनको पुकारेंगे जिन्होंने जिन्नात की इताअत की होगी, शयातीन की इताअत की होगी, वो उनको मदद के लिए पुकारेंगे। फलम यस्तजीबू लहुम, बस वो मदद नहीं करें। मतलब ये कि तुम जिनकी इताअत करते हो बेबस हैं, वो आजीज हैं, जैसे तुम बेबस हो, तुम आजीज हो, इसी तरीके से वो भी बेबस, जैसे तुम मेरी मखलूक हो, वो भी मेरी मखलूक है, उनके अंदर कोई खास ऐसी सिफत नहीं है जिसकी वजह से उनकी इताअत की जाए और उनकी बात मानी जाए। फलम यस्तजीबू लहुम, बस वो उनकी इताअत, बस वो उनका कहा नहीं मानेंगे, उनको जवाब नहीं देंगे। वजअलना बैनहुम मौबिका, और हम उनके दरमियान एक आड़ बना देंगे। एक तरफ ये लोग होंगे जिन्होंने शयातीन की इबादत की थी, शयातीन की इताअत की थी, और सामने की तरफ शयातीन होंगे, अल्लाह बीच में ये खंदक आग की हाइल कर देंगे, इसकी वजह से इनका आपस का कनेक्शन नहीं होगा। बिलफर्ज अगर ये खाई ना होती, ये आड़ ना होती, तब भी वो मदद नहीं कर सकते थे, वो इनके पास ही होते तब भी इनकी मदद नहीं कर सकते थे, अब तो बदल जाओ ना, मदद नहीं कर सकते कि बीच में एक खंदक हाई हो जाएगी, आग की एक खाई हाई हो जाएगी, वो इधर होंगे और उनके जो शरीक होंगे वो सामने होंगे। वरअल मुजरिमून नार, और मुजरिम लोग जहन्नम को देखेंगे, फज़न्नु अन्नहुम वाक़िउहा, बस वो गुमान करेंगे कि वो उसमें गिरने वाले हैं, वलम यजिदु अन्हा मसरिफा, और वो उससे कोई जाय पना नहीं पाएंगे। क़यामत के दिन मुजरिम लोग जहन्नम को दूर से देखेंगे, 40 साल की मसाफत से जहन्नम नजर आएगी, मुजरिम लोग जहन्नम से 40 साल की दूरी पर होंगे और वहां से वो जहन्नम को देख रहे होंगे, और उनको यकीन हो जाएगा कि हम जरूर इस जहन्नम में गिरने वाले हैं, इस जहन्नम से हमें बचाने वाली कोई चीज नहीं। तो जो शख्स भी शैतान की इताअत करेगा, शैतान की फरमाबरदारी करेगा, उसको जरूर जहन्नम में जाना है, उसको अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम में डालेंगे और कोई चीज उसको जहन्नम से बचा नहीं सके। वो शयातीन जिनके आदमी आज बात मानता है, इताअत करता है, वो खुद भी उनको बचा नहीं सकेंगे, वो खुद भी जहन्नम में जाएंगे और उनकी बात मानने वाले भी जहन्नम में जाएंगे। इसलिए हर शख्स को चाहिए कि शैतान को अपना दुश्मन समझे और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करे, अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करे, चाहे उसमें कैसी ही तकलीफ हो। शैतान की इताअत करने में मजा आता है, लेकिन ये मजा वक्ती है, और अल्लाह तबारक व तआला की इताअत करने में तकलीफ होती है, लेकिन ये तकलीफ वक्ती है। आदमी नेकी करता है तो थोड़ी देर तकलीफ होती है, उसको हमेशा हमेशा फरहत होगी, खुशी होगी, और गुनाह करता है तो थोड़ी देर लज्जत आती है, बाद में हमेशा हमेशा की तकलीफ। अगर दिल जिंदा है तो आदमी फजर की नमाज पढ़े, तहज्जुद की नमाज पढ़े तो उठने में दुश्वारी होगी, उठने में तकलीफ होगी, लेकिन अगर हिम्मत करके फजर की नमाज पढ़ ली, तहज्जुद की नमाज पढ़ ली, तो पूरा दिन खुशी होगी कि आज मैंने तहज्जुद पढ़ी, आज मैंने फजर पढ़ी। और अगर उसी वक्त में आदमी सोता रहा तो 1 घंटा आराम रहेगा, 1 घंटा मजा आएगा, फिर अगर दिल जिंदा है तो पूरा दिन अफसोस होगा कि अफसोस मैंने तहज्जुद नहीं पढ़ी, अफसोस मैंने फजर नहीं पढ़ी, मैंने नमाज कज़ा करी, बशर्ते कि दिल जिंदा हो। तो ताअत करने में तकलीफ होती है, ये तकलीफ थोड़ी देर की, उसके बाद हमेशा हमेशा ही रहा है, और गुनाह करने में थोड़ी देर लज्जत आती है, और आदमी को फिर हमेशा हमेशा अफसोस और तकलीफ होती है। इसलिए अकलमंद वो है जो थोड़ी देर की तकलीफ बर्दाश्त करके अल्लाह की इताअत करे और अल्लाह की नाफरमानी से बचे। अल्लाह ताला हम सब को इसकी तौफीक अता फरमाए। بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الكتاب فتح المجرمين مشفقين.
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اور کتاب رکھ دی جائے گی, نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا, بس وہ مجرموں کو دیکھے گا کہ وہ ڈرے ہوئے ہیں ان باتوں سے جو اس میں لکھی ہوئی ہیں, اور وہ کہیں گے ہائے ہماری ہلاکت, اس کتاب کو کیا ہو گیا, وہ نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑ رہی ہے اور نہ بڑی چیز, مگر اس نے اس کا احاطہ کر لیا اور وہ ان کاموں کو جو انہوں نے کیے ہوں موجود پائیں گے, اور آپ کا پروردگار کسی پر ظلم نہیں کرے گا. اس آیت کریمہ میں قیامت کا ایک اور منظر ذکر کیا گیا ہے. قیامت کے دن ہر شخص کو اس کا نامہ اعمال دے دیا جائے گا, جو نیک ہوں گے ان کو داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا, اور جو بد ہوں گے برے ہوں گے ان کو ان کا نامہ اعمال پشت کی پیچھے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. جس کو نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ خوش ہوگا, وہ لوگوں کو کہتا پھرے گا ہاؤ اقرأوا کتابیہ, آؤ میرا نامہ اعمال پڑھو. وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأوا كتابيه, آؤ میرا نامہ اعمال پڑھو. اس کو نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دیا گیا ہوگا وہ خوش ہوگا اور خوشی میں لوگوں کو دکھاتا پھرے گا. وہ کہے گا انی ظننت انی ملاق حسابیہ, کہ میرا تو گمان تھا کہ مجھے حساب سے سابقہ پڑھنا ہے, حساب پیش آنا ہے, اور وہ اچھی زندگی میں ہوگا, عیش میں ہوگا. اور جس کو نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ افسوس کرے گا. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ. جس کو نامہ اعمال الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا کاش میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے, یا لیتنی لم ادری ما حسابیہ, یا لیتہا کانت القاضیہ, کاش موت ہمارا خاتمہ کر دیتی, ہم دوبارہ زندہ نہ ہوتے. الگ عنی سلطانیہ, میرا زور مجھ سے ختم ہو گیا, ما اغنی عنی مالیہ, میرے مال نے مجھے کچھ فائدہ نہیں دیا.